इंग्लिश में कविता सुना। सुनिए भाई और बहनों, आपको एक हम कविता सुनाते हैं। हिंदो सिंदा ब्रिंदो इंद्रिंदा अंते नमस्तो। बैठो। अमरीश कुमार शायरी सुना। शायरी हम सुनाते हैं, आप सब देख सकते हैं। संतोष साल मक्का की रोटी तू मेरा बेटा मैं तेरा बाप। डंटाल का मारा है, डंटाल को भी डंटा के दिल तक। खीर देंगे, मांगो तो खीर देंगे, तस्वीर मांगो तो खीर देंगे। बहुत बढ़िया सोनू कुमार। बैठो। अरे डंटोल का करेंगे, कुमार शायरी सुना। डंटाल का भी कर। एक शायरी सुनाने वाला हूँ। इंग्लिश में पढ़ेंगे। सुनाने वाला हूँ। अरे अरे खेत में उतार पाकिस्तान का बेटा हमारा तो बैठो। देवू कुमार शायरी सुना। चल दूसरा। कुमार आओ। हाँ।